मेरा नाम है भावना एंड वेलकम टू माय चैनल बीइंग वुमन। मैं अभी अपना नाक साफ नहीं कर रही थी पर चेक कर रही थी कि कहीं मुझे भी सर्दी खांसी नहीं हो गई है ना, क्योंकि आजकल वेदर ही कितना खराब चल रहा है। मॉनसून स्टार्ट होता है तब से लेके विंटर के एंड तक, मतलब ऑलमोस्ट जुलाई स्टार्ट होता है तब से लेके फरवरी एंड तक। कभी बहुत ठंड लग रही है, कभी बहुत बारिश हो रही है, फिर अचानक से गर्मी लगने लगती है, बहुत सारी हवा चलने लगती है और साथ में पॉल्यूशन का प्रॉब्लम तो है ही, जिसकी वजह से ऑलमोस्ट सभी घर में छोटों से लेके बड़ों तक रेस्पिरेटरी सिस्टम से लगती बीमारियां होने लगती है। जैसे कि सर्दी हो रही है, खांसी हो रही है, नोज कंजक्शन हो रहा है और फिर जिसकी वजह से हमें बार बार जाना पड़ता है डॉक्टर के पास और खानी पड़ती है बहुत सारी दवाइयां। राइट? नो, रॉन्ग। इस डॉक्टर और दवाइयों के चक्कर को हम रोक सकते हैं कुछ प्रिवेंशन स्टेप्स लेके, जिसमें से एक स्टेप मैंने इस वीडियो में दिखाया है और वो है इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा। इस काढ़े में जो इंग्रेडिएंट्स डाले हैं उनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज ही कुछ ऐसी है कि जो हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम को एकदम क्लीन रखती है, मतलब ठीक रखती है, और जिसकी वजह से सर्दी खांसी नोज कंजक्शन ऐसा कुछ होता ही नहीं। तो चलो पहले ये सुपर पावर काढ़ा बनाने की मेथड देख लेते हैं और उसके बाद किसको कितना कब पिलाना है वो सब डिस्कस करेंगे। काढ़ा बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे सिर्फ 3 इंग्रेडिएंट्स। पहला है बेसिल लीव्स, मतलब ये तुलसी के पत्ते जो मैंने 8-10 लिए हैं। फिर लिया है अदरक, मतलब जिंजर, हाफ इंच जितना। और फिर हमें लेनी है 1 इंच जितनी फ्रेश हल्दी, जो कि विंटर के सीजन में आराम से मार्केट में मिल जाती है, और अगर नहीं मिलती है तो हम हल्दी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। वो हमें लेना है हाफ टी स्पून जितना। फिर तुलसी के पत्तों को अच्छे से धो के क्लीन कर लेना है। जिंजर और हल्दी की स्किन को भी निकाल के अच्छे से क्लीन कर लेना है। उसके बाद ऐसे ग्रेटर से अदरक और हल्दी दोनों को पूरा ग्रेट कर लेना है। और फिर हमारे तीनों ही इंग्रेडिएंट्स तुलसी, अदरक और हल्दी को ऐसे किसी कंटेनर में ट्रांसफर कर लेना है और उसमें डालना है 1 ग्लास पीने का पानी, मतलब 200 ml जितना पानी। और फिर इस मिक्सचर को गैस पे चढ़ा दीजिए, फ्लेम को कर दीजिए हाई और वेट कीजिए 1 उबाल आने का। और तब तक एक गाना गुनगुनाइए, अच्छे से डांस स्टेप कीजिए साथ में या तो फिर आपको जो काम करना है साथ में कर लीजिए। विद इन 2-3 मिनट्स इसमें एक उबाल आ जाएगा, तब आप गैस की फ्लेम स्लो कर दीजिए और फिर हमने जितना पानी डाला है उसकी हाफ क्वांटिटी ना हो जाए तब तक पानी को ऐसे ही उबलने दीजिए। जैसे कि हमने 1 ग्लास पानी डाला था, तो पानी उबल के जब हाफ ग्लास रह जाएगा तो गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है, क्योंकि तब हमारा काढ़ा बन के रेडी हो जाता है। और फिर जब भी पीना है तो ऐसे छान के पीजिए और छानने के बाद कुछ ऐसा दिखता है। जैसे कि आपने देखा ये काढ़ा बनाना कितना इजी है। हम तो ये काढ़ा एवरी डे मॉर्निंग में बना लेते हैं, पर अगर आप चाहें तो ऑल्टरनेट डे पे भी बना के रख सकते हो, मतलब 2 दिनों के लिए एक बार में बना के रख सकते हो। अब किसको कितना कितनी बार पिलाना है वो सब बता देती हूँ। जैसे कि मैंने पहले बताया, ये काढ़ा हमें एज ए प्रिवेंशन पीना है, तो छोटों से लेके बड़ों तक सबको ये काढ़ा रोज के रोज पिलाना है, क्योंकि प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। और क्वांटिटी वाइज बात करूं तो पहले छोटे बच्चों से स्टार्ट करते हैं। ये काढ़ा हम बच्चा जब 9-10 महीने का होता है तब से पिलाना स्टार्ट कर सकते हैं। उनको दिन में एक बार पिलाना है, हाफ टेबल स्पून जितना पिलाना है। या तो मॉर्निंग में पिला दीजिए या तो फिर रात को सोने से पहले पिला दीजिए। अब अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है तो आप उसे 1-2 चम्मच जितना, 1-2 टेबल स्पून जितना पिला सकते हो। अगेन मॉर्निंग में या रात को सोने से पहले पिला दीजिए। और 2 से लेके 8 इयर्स तक के बच्चों को 3 to 4 स्पून पिला सकते हैं। अगेन मॉर्निंग में पिला दीजिए या तो फिर नाइट में। और अब बात करते हैं 8 साल से बड़े बच्चों की या तो फिर फैमिली के सभी बड़े लोगों की, तो उन्हें 3/4 कप जितना पीना चाहिए एवरी डे, सुबह उठते ही या तो फिर रात को सोने से पहले, दिन में एक बार। सो आई होप आप ऐसा काढ़ा रोज के रोज बनाएंगे और अपने फैमिली मेंबर्स को भी रोज के रोज पिलाएंगे, क्योंकि उनको फिट एंड फाइन रखना है ना। बिलीव मी, इससे रेस्पिरेटरी सिस्टम से लगती जो भी प्रॉब्लम्स होने का चांसेस है वो बहुत कम हो जाता है। ऑलमोस्ट 5% जितना चांस रह जाता है सर्दी खांसी नोज कंजक्शन ये सब होने का। बट यस आई नो, ऐसे और भी अलग अलग तरह के काढ़े बनते हैं एज अ प्रिवेंशन पीने के लिए। अगर आप ऐसा कोई काढ़ा बनाते हैं तो प्लीज कमेंट करके बताइए। अगर ये काढ़ा ही आपको ठीक लगा है, रेडी टू गो लगा है, तो फिर लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। और अगर अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर वो भी कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।